अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। आज की इस वीडियो में हम आपको i550 वीगो टेल जो चाइना का मोबाइल है उसके रिंगर के फॉल्ट के बारे में आपको बताएंगे। इसकी आईसी भी ठीक है, रिंगर भी ठीक है, लाइन भी ठीक है, पर इसका रिंगर काम नहीं कर रहा। इसका रिंगर क्यों नहीं काम कर रहा? एक छोटा सा पॉइंट है, उसकी वजह से लोग ऐसे करते हैं कि रिंगर भी चेंज कर लिया, आईसी भी चेंज कर ली, लाइनें चेक कर ली, पर रिंगर काम नहीं करता। इसका एक छोटा सा पॉइंट है, ये किसी और के पास भी सेट गया था, ये बोर्ड गया था, पर उससे नहीं हुआ। उसने आईसी भी चेंज कर ली, रिंगर भी चेंज कर लिया, पर उससे ये नहीं हुआ। एक छोटा सा फॉल्ट है। अगर आप ये वीडियो पूरी देखेंगे तो आपको ये समझ आ जाएगा। आप वीडियो देखें पूरी और वीडियो को शेयर भी करें। बड़ी अच्छी लगती है, बड़ी प्यार करने वाली प्यार तो रखती ही होगी खाला का प्यार। ये वही है ना जिसे अखिल ने देखा था तुम्हारे साथ। पापा हाँ वही, लेकिन अखिल को भी बहुत गलत फहमी थी। तुम्हें शादी में नहीं आई थी ना? ये अभी इसका स्पीकर चलेगा, देखिएगा। सिंपल सा तरीका, ये अभी टून्स नहीं चल रहा। ये 2 पॉइंट होते हैं, इधर से टच करना ये चल रहा। अगर इधर पॉइंट नहीं आ रहे तो आप इधर से टच कर सकते हैं।